بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد قال النبي صلى الله عليه وسلم اتقوا دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب وقال النبي صلى الله عليه وسلم الظلم ظلمات يوم القيامة أو كما قال عليه الصلاة والسلام गुज़िश्ता जुमा हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु की नसीहत के ज़िम्न में कुछ बातें मैंने अर्ज़ किया था। बहुत बड़े सहाबी हैं हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु। अल्लाह ताला उनकी ज़ुबान पर हिकमत भरी बातों को जारी करता था। बातें तो बहुत से लोग करते हैं, हम भी करते हैं, लेकिन कुछ ऐसी बातें जिससे किसी को सबक मिले, कोई नसीहत हासिल करे, ऐसी बातें हर एक की ज़ुबान पर आया नहीं करती हैं। हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने ये शर्फ अता फरमाया था कि वो बड़ी हिकमत भरी बातें करते थे। अल-हिकमतु ज़ालतुल मुमिन, हिकमत ये बहुत बड़ी नेमत है। किस मौके पर कैसी बात करना चाहिए, किस मौके पर किसको क्या नसीहत करना चाहिए, किस आदमी को किस अंदाज से डील करना चाहिए, यह सलीका जब इंसान को आ जाता है तो वो बड़ा कामयाब आदमी होता है। बोलने तो हमको 2 साल की उम्र से आ गया है, लेकिन कब क्या बोलना चाहिए, किसको किस अंदाज में बोलना चाहिए, यह है असल चीज सीखने की। बोलते तो सब कुछ है, लेकिन किसको किस अंदाज में बोलना चाहिए और किस मौके पर किस अंदाज की गुफ्तगू करना चाहिए, यह है असल हिकमत और दानिशमंदी। हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर के चचा हैं। हुजूर की उम्र और हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु की उम्र में बहुत ज्यादा फर्क नहीं था। बिल्कुल करीब करीब उम्र थी दोनों की। एक मर्तबा किसी साहब ने हजरत अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा कि अब्बास, आप बड़े हैं या हुजूर बड़े हैं? उनके पूछने का मतलब यह था कि उम्र किसकी बड़ी है, उम्र में कौन बड़े हैं। हम भी यह सवाल कई लोगों से करते हैं कि दोनों में कौन बड़े हैं। ऐसे ही किसी ने हजरत अब्बास से पूछा
کہ دونوں میں بڑے کون ہیں؟ حکمت کیا چیز ہوتی ہے، دانائی کیا چیز ہوتی ہے، دانش مندی کیا چیز ہوتی ہے، سیکھنے کی ضرورت ہے حضرت عباس رضی اللہ عنہ کے جواب سے. حضرت عباس بہرحال حضور کے چچا ہیں، چچا کا بڑا مقام ہے، لیکن حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کرنے والے سے فرمایا کہ بڑے تو حضور ہیں لیکن عمر میری زیادہ ہے. غور کیجئے کہ چچا ہونے کے ناطے وہ کہہ سکتے تھے، اور پوچھنے والا مرتبہ نہیں پوچھ رہا تھا، وہ تو مرتبہ تو خود جانتا تھا پوچھنے والا بھی. اس کا سوال مرتبے کے بارے میں نہیں تھا کہ مرتبہ کس کا بڑا ہے، آپ کا یا حضور کا. پوچھنے والا عمر ہی پوچھ رہا تھا، لیکن جواب دینے میں جس ادب کا لحاظ چچا ہوتے ہوئے حضرت عباس نے رکھا ہے، وہ ہے سیکھنے کی بات. تو حضرت عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا کہ بڑے تو حضور ہیں لیکن عمر میری زیادہ ہے. اسے کہتے ہیں حکمت بھری گفتگو کرنا. حکمت بھری. حضرت لقمان سے کسی نے پوچھا کہ لقمان آپ اتنے بڑے دانش مند، عقل مند اور اتنی حکمت بھری باتیں کرتے ہیں آپ، اتنے عقل مند کیسے بنے آپ، اتنی دانائی، اتنی عقل مندی آپ کے اندر کہاں سے آئی؟ حضرت لقمان نے فرمایا بے وقوفوں کو دیکھ کر آئی ہے، کہ میں نے عقل مندی بے وقوفوں سے سیکھی ہے. اس نے پوچھا وہ کیسے؟ فرمایا کہ جب بھی کسی نے بے وقوفی کا کام کیا ہے، میں نے طے کیا ہے کہ میں یہ کام کبھی نہیں کروں گا، میں کبھی نہیں کروں گا. جب کسی کو غلط بولتے ہوئے دیکھا تو میں نے طے کیا کہ ایسی غلطی میں نہیں کروں گا. آج ہم ہزار لوگوں کو برا بولتے ہیں، پھر وہی کام ہم بھی کرتے ہیں، وہی کام ہم بھی کرتے ہیں، بھلے اس وقت نہ کرے ہو، کبھی دوسرے وقت میں کر لیتے ہیں. تو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالی عنہ کو اللہ نے بڑی حکمت عطا فرمائی تھی. اسی لیے لوگوں نے لکھا ہے کہ حضرت ابو درداء اس امت کے حکیم ہیں. ایک حکیم وہ ہے جو دوا بیچتے ہیں، لیکن ایک حکیم وہ ہوتا ہے جو حکمت بھری باتیں کرتا ہے. تو اسی لیے ان کو لکھا ہے حکیم الامت، اس امت کے حکیم ہیں. تو گزشتہ جمعہ میں نے ان کی دو باتیں بتائی تھی جو انہوں نے کسی کو نصیحت کی تھی. اس نصیحت میں پہلی نصیحت یہ فرمائی تھی کہ لوگوں کی بد دعا سے ڈرا کرو. پہلی نصیحت انہوں نے نصیحت چاہنے والے کو یہ فرمائی کہ دیکھو بد دعا سے ڈرو. بد دعا ملتی کب ہے؟ بد دعا تب ملتی ہے جب ہماری ذات سے کسی کو تکلیف پہنچتی ہے، اور جس کی جانب سے تکلیف کسی کو پہنچتی ہے تو تکلیف پہنچانے والا ظالم کہلاتا ہے، اور جس کو تکلیف پہنچی وہ مظلوم کہلاتا ہے. تو حضرت ابو درداء نے فرمایا کہ مظلوم کی بد دعا سے ڈرا کرو. اور ایک بات یاد رکھیں کہ بد دعا زبان سے دینا کوئی ضروری نہیں ہے کہ آسمان کی طرف ہاتھ اٹھا اٹھا کر، چیخ چیخ کر، چلا چلا کر بد دعا دینا کوئی ضروری نہیں ہے. خاموشی سے بھی دی جا سکتی ہے کہ ہم نے کسی پر زیادتی کی اور اس نے زبان نہیں کھولا لیکن اس کا دل بے قرار ہو گیا، اس کا دل ٹوٹا، اس کے دل کو اذیت پہنچی،
उसका दिल रोया और उसने दिल दिल में हमारे लिए कुछ कहा, यह भी बद्दुआ है, यह भी बद्दुआ है। मालदार आदमी अगर कोई जुल्म करे तो वो अदालत जाएगा, पुलिस में जाएगा, गरीब नहीं जाएगा। मालदार तो हाकिम वक्त के दरवाजा खटखटाएगा, पुलिस स्टेशन जाएगा, वकील के पास जाएगा, अदालत का दरवाजा खटखटाएगा। और गरीब आदमी ये सब कुछ नहीं कर सकता तो वो जिसको पुकारना है उसको पुकारेगा। हालात के बिगड़ने पर हम लोग बार मरतबा सोचते हैं कि अरे साहब नमाज भी हो रही, हम भी पढ़ रहे, घर वाले भी पढ़ रहे हैं, रोजे भी रख रहे हैं, तिलावत भी कर रहे हैं, जिक्र भी हो रहा है, माशाल्लाह सब कुछ कर रहे हैं, लेकिन फिर भी हमारे हालात खराब है। अब दिमाग में आता है कि शायद कोई किसी ने कुछ किया होगा, हमको जादू कराया होगा, सहर का असर होगा, लेकिन हम इस बात पर गौर करने के लिए तैयार नहीं है कि हमारी जात से किसी को अजियत तो नहीं पहुंच रही है, हमारे घर में कोई रो तो नहीं रहा है हमारी वजह से, हमारी जुबान से हमारे घर में किसी को तकलीफ तो नहीं हो रही है। बाप सोचे औलाद को तकलीफ तो नहीं हो रही है, औलाद सोचे मां बाप को तकलीफ तो नहीं हो रही है, घर के बड़े सोचे छोटों को तकलीफ तो नहीं हो रही है, छोटे सोचे बड़े रो तो नहीं रहे हैं। बद्दुआ सिर्फ जुबान से नहीं दी जाती है, बद्दुआ तो दिल की पुकार होती है। जाते जाते ऑटो वाले को कुछ बोल दिए, रिक्शे वाले को कुछ बोल दिए, साइकिल वाले को कुछ बोल दिए, होटल में जाके बैठे वेटर को बुला रहे, अरे इधरा आपका नौकर है, हमारा नौकर है, वो दुकान के मालिक का नौकर है, हमारा नौकर नहीं है। सबसे ज्यादा बदतमीजी हमारी कौम करती है, सबसे ज्यादा बदअखलाकी के मुजाहरे हमारी कौम के। उस जगह पर हमको पहुंचाने में अल्लाह को देर नहीं लगती। मैकेनिक की दुकान पे गए, अब वहां काम करने वाले बच्चे को बुला रहे हैं तो अंदाज यही, होटल में गए वहां बच्चे को बुलाने का अंदाज यही। क्यों? हम इतने बदअखलाक हैं कि हमारी जुबान से ये अल्फाज अदा नहीं होते, बेटे इधर आइए, हमारी जुबान में इतनी तलखी, अरे ये उठा। क्यों? गरीब को दिल नहीं होता, गरीब को इज्जत नफ्स नहीं होता, गरीब क्या दिल अमीरों का ही दुखता है, गरीबों का दिल नहीं दुखता। इज्जत क्या मालदारों ही की होती है, गरीब की कोई इज्जत नहीं होती। सैयदना बिलाल रजी अल्लाह तआला अन्हु आप जानते हैं गुलाम थे, और उस समाज और माशरे में गुलाम बाजार में बिका करते थे, लोग खरीद के लाते थे, और उसके बाद वो जैसा चाहे बर्ताव, जैसा चाहे सुलूक करते थे। बाद में अल्लाह ने हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के जरिए उनको खरीदा, हजरत अबू बकर ने खरीदा, आजाद कर दिया। चेहरे के एतबार से काले कलोटे, होंठ मोटे मोटे, खानदानी शराफत कुछ नहीं, गुलाम थे, लेकिन सैयदना उमर फारूक रजी अल्लाह अन्हु मक्के के बाइज्जत खानदान से ताल्लुक रखते थे। लेकिन हजरत बिलाल को सैयद कह के पुकारते थे, सैयद कहते हैं सरदार को, ऐ हमारे सरदार,
आज वो इज्जत देने का मिजाज हमारे अंदर नहीं है। गालिबन हजरत सलमान फारसी थे या हजरत अबुजर गिफारी, नाम में कुछ इश्तबा है मुझे, एक मर्तबा गुलाम को डांट रहे थे और बहुत जोर जोर से डांट रहे थे। दूसरी जानिब से अल्लाह के रसूल अलैहि सलात व सलाम आ रहे थे। ये डांट डपट की आवाज हुजूर के कान में पड़ी तो अल्लाह के नबी अलैहि सलात व सलाम ने उनसे फरमाया, गालिबन हजरत अबू बकर हजरत अबू जर थे, फरमाया कि अबू जर इस गुलाम पर जितना इख्तियार तुम्हें है इससे कहीं ज्यादा इख्तियार अल्लाह को तुम पर है कि तुम अपने मातहत के साथ इतनी सख्त गुफ्तगू करते हो, इतना सख्त बर्ताव करते हो, इतने सख्त लबो लहजे में बात करते हो, तुमको इस पर जितना इख्तियार है इससे कहीं ज्यादा इख्तियार अल्लाह को तुम्हारे ऊपर है। आज इसने तुम्हारी नाफरमानी की, तुम अपनी जिंदगी पर नजर डालो, जिसको सारा इख्तियार है उसकी कितनी नाफरमानियां हो रही है। आज बेटा एक गलती करे, बेटी एक गलती करे, बहू एक गलती करे, बीवी एक गलती करे तो हमारी जुबानें तल्ख हो जाती है, बे इंतहा सख्त लबो लहजे में हम बात करते हैं। होटलों में, मैकेनिकों की दुकानों में काम सीखने वाले बच्चों को न जाने कितनी मर्तबा सुबह से शाम तक मां की और बहन की गाली सुनना पड़ता है। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानने वाली उम्मत है ये, जिसकी जुबान इतनी गंदी और उसी जुबान से अल्लाह का नाम लिया जाता, उसी जुबान से दुरूद और सलाम पढ़ा जाता और उसी जुबान पर मां और बहन और बेटियों की गालियां। हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह तआला ने उस नसीहत चाहने वाले को पहली बात यह फरमाई, मजलूम की बद्दुआ से डरा कर, खामोश दिल की पुकार बहुत कुछ तबाह कर देती है, बहुत कुछ तबाह कर देती है। ऑटो वाले को झिड़क दिए, बंडी वाले को झिड़क दिए, रिक्शे वाले को झिड़क दिया, दम हो तो कार वाले को झिड़को, वहां दम नहीं आता, वहां इज्जत नक्श नहीं भड़कता। हां अगर वो कार वाला सॉरी बोल दे, ओके ओके कोई बात नहीं, क्यों दम नहीं है, गैरत मर गई है। अब वहां पर दम सारा रिक्शे वाले पर, ऑटो वाले पर, बंडी वाले पर बताएंगे, कमजोरों को दबाते हैं, कमजोरों को दबाते हैं हम लोग। तो वो जो हालात हमारे घरों के खराब होते हैं, दुकानों के खराब होते हैं, कारोबार के खराब होते हैं, आदमी बोलता है साहब नमाज रोजा जिक्र तिलावत सब चल रहा है, फिर ऐसा क्यों हो रहा है। नजर डालो कहीं ये बेलगाम जुबान किसी के दिल को छन्नी तो नहीं कर रही है। नजर डालो अपने घर के छोटों पर, कहीं हमारे घर के बड़ों से उन पर ज्यादती तो नहीं हो रही है, बहू कमरे में बैठ के रो तो नहीं रही है। इस पर गौर करने के लिए हम तैयार नहीं, फौरन सोचते नहीं नहीं बोले फलाने साहब बहुत चलते हमारे से, कुछ कराए होंगे उन्होंने, हाँ आप अकेले बाकी है दुनिया में, कारून का खजाना लेकर आपको देख के जलते हैं। अपने करतूतों पर नजर डालने तैयार नहीं, अपने अमल पर देख अपने अमल को देखने तैयार नहीं, अपने जुल्म को देखने तैयार नहीं। खामोश दिल की तड़प बर्बाद कर देती है आदमी को। जानिमाज बिछाकर अगर कोई अपनी बेबसी और अपनी बेकसी और अपनी लाचारी और अपनी मजबूरी का रोना अल्लाह के सामने रोएगा और जुल्म और ज्यादती की दास्तां अगर वो अल्लाह को सुनाएगा, अपनी लाचारी और मजबूरी खुदा के सामने बयान करेगा तो क्या हम सरफराज होंगे।
इसीलिए हजरत अबू दरदा ने पहली नसीहत फरमाई रजी अल्लाह ताला अन्हु, मजलूम की बद्दुआ से डरा करो। दूसरी नसीहत फरमाई थी, गुज़िश्ता जुमा बताया था कि अल्लाह ने अगर तुम्हारी इतना माल तुम्हें दे दिया जिससे तुम्हारी जरूरियात पूरी हो जाए, तुम्हारी जरूरत पूरी हो जाए, इतना माल अगर तुमको मिल गया कि मोहताजी के बिना पर किसी से सवाल करने की जरूरत नहीं पड़ रही है, इतना माल अगर तुम्हें मिल गया तो बोले अब शुक्र गुजारी की जिंदगी गुजारो। बोले ये उस माल से बेहतर है कि माल की कसरत हो जाए और तुम खुदा के बागी बन जाओ। बोले ये उस माल से बेहतर है कि तुम्हारी जिंदगी लहू लाइफ का शिकार हो जाए, माल की कसरत कहीं तुम्हें खुदा की नाफरमानी पर उकसा ना दे। जरूरत पूरी हो गई, शुक्र अदा करो। आज हर इंसान की जरूरत पूरी हो रही है, मसला सारा ख्वाहिशात का है, मसला सारा ख्वाहिशात का है। जरूरत क्या है? चप्पल की जरूरत है, बाजार जाइए 100 रुपए में मिल जाएगी। अब एक शौक है कि जूता फलां कंपनी का चाहिए, चप्पल फलां ब्रांड की चाहिए, यह ख्वाहिश है, यह जरूरत नहीं है, यह ख्वाहिश है। भूख लगी, खाना खाना है, दाल चटनी से खा लीजिए पेट भर जाएगा, सब्जी से खा लीजिए पेट भर जाएगा। लेकिन अब शौक है, नहारी चाहिए, तहारी चाहिए, बिरयानी चाहिए, गोश्त चाहिए, फलाना चाहिए, यह ख्वाहिश है, जरूरत नहीं है। तो हजरत अबू दरदा ने फरमाया ख्वाहिशात पर मत जाओ, शुक्रगुजार नहीं बन पाओगे। जरूरत पूरी हो गई, शुक्र अदा करो अल्लाह का कि अल्लाह ने जरूरत पूरी कर दी। और ऐसे माल से पना मांगो कि माल की कसरत तुम्हें कहीं खुदा की नाफरमानी पर उकसा ना दे और तुम्हारी जिंदगी लहू लहीब का शिकार ना हो जाए। आज माल बढ़ गया, दुकान छोड़कर नमाज को आने तैयार नहीं। हां, कितनी देर लगेगी साहेब? 10 मिनट लगेंगे नमाज में। अफसोस, जिस मस्जिद की मलगियों में कारोबार करते हैं वो नमाज नहीं पढ़ते, जिस मस्जिद के मीनारों का साया जिनके मकानों पर पड़ता है वो नमाज नहीं पढ़ते, मस्जिद के सामने दुकानें हैं, लोगों को नमाज को आता और जाता देख रहे हैं, लेकिन कोई असर तबीयत के ऊपर नहीं, कोई एहसास नहीं जागता कि अरे मैं भी तो मुसलमान हूं, कोई एहसास नहीं जागता। यही हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाहु अन्हु ने फरमाया कि जरूरत पूरी हो गई, बेहतर है, मजीद के उसमें मत जा, मजीद माल तुझे लहू लईब का शिकार बना देगा और तू अल्लाह की नाफरमानी ना कर बैठे। आज माल की हवस और दौलत की तमन्ना इतना बेहिस हम लोगों को बना दिया है कि हफ्ता गुजर जाता है मस्जिद में दाखिल होने का मौका नहीं मिलता, तौफीक नहीं होती। अक्सर लोग समझते हैं क्या हो रहा नमाज नहीं पढ़े तो, क्या हो रहा झूठ बोले तो, क्या हो रहा रिश्वत लिए तो, क्या हो रहा सूदी कारोबार करे तो, कुछ हो रहा क्या? कुछ तो नहीं हो रहा। मौलवी लोग इतना डराते हैं ऐसा होगा वैसा होगा, क्या हो रहा? बोले कुछ नहीं हो रहा, पहले एक घर था अब दो है, पहले बच्चा अंदर था अब बाहर है, पैसा पहले से ज्यादा आ गया। हम लोगों ने क्या सोच रखा है कि खुदा नाराज होगा तो दुकानें बंद हो जाएंगी, खुदा नाराज होगा तो जमीनें बिक जाएंगी, खुदा नाराज होगा तो नौकरियां चली जाएंगी। नहीं साहेब, गलतफहमी है, गलतफहमी है। हदीस में है, अल्लाह के नबी ने फरमाया ये दुनिया सबको मिलती है, फरमाबरदार को भी मिलती है, नाफरमान को भी मिलती है, काफिरों को नहीं मिलती, यहूदियों को नहीं मिलती, ईसाइयों को नहीं मिल रही। अल्लाह के नबी ने फरमाया कि इस दुनिया की हकीकत
अगर एक मच्छर के पर के बराबर भी होती तो अल्लाह किसी काफिर को एक घूंट पानी नहीं देता था। बोले ये है बेहसीयत चीज, सबको देता है। बारिश होती है, मुसलमानों के खेतों में भी बरसती है, काफिरों के बागों पर भी बरसती है। फिर होता क्या है? अल्लाह की नाराजगी की अलामत क्या है? अल्लाह की नाराजगी की अलामत यह है कि अल्लाह सजदे की तौफीक छीन लेता है। उसकी नाराजगी की अलामत क्या है? बोले अलामत यह है कि वो सजदों की तौफीक छीन लेता है। अपने दरबार में झुकने की तौफीक से महरूम कर देता है। तो हजरत अबू दर्दा ने दूसरी बात, रजी अल्लाह अन्हु ने दूसरी बात जो फरमाई वो ये फरमाई कि जरूरत पूरी हो जाए शुक्रगुजारी की जिंदगी गुजारो। कहीं ऐसा ना हो कि ज्यादा की तमन्ना और हवस तुम्हें लाहौदाइब में मुब्तला ना कर दे और तुम माल की कसरत की वजह से खुदा के बागी ना बन जाओ। इसीलिए अल्लाह के नबी ने फरमाया लिकुल्ली उम्मत इन फितना व फितनत उम्मती अलमाल। हर नबी की उम्मत किसी ना किसी फितने में मुब्तला कर दी गई और बर्बाद हो गई, और मेरी उम्मत माल के फितने में मुब्तला होगी। मेरी उम्मत के लिए माल बहुत बड़ा फितना होगा। तीसरी नसीहत हजरत अबू दर्दा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने यह फरमाई कि देख, नेकी कभी खत्म नहीं होती और गुनाह को अल्लाह कभी नहीं भूलता। क्या मतलब है? नसीहत यह फरमाई कि नेकी कभी खत्म नहीं होती और गुनाह को अल्लाह कभी नहीं भूलता। नेकी कभी खत्म ना होगी का मतलब क्या है? एक नेक काम हमने किया है, उसकी बरकतों से, उस नेकी की रहमतों से इंसान फायदा उठाता रहता है। उस नेक काम के बदले अल्लाह तबारक व तआला इसकी जिंदगी के हालात बनाते रहते हैं। ऐसा नहीं है कि हमने एक नेक काम किया है, सवाब महफूज हो गया और उसके उसका कोई सिला दुनिया में नहीं मिलेगा। नहीं साहेब, मिलेगा। उस नेक काम के असरात से जिंदगी के हालात को अल्लाह बनाता रहेगा, उसका फायदा इंसान को पहुंचता रहेगा। नेकी का फायदा आदमी को पहुंचता रहेगा, नेकी की बरकतें मिलती रहेंगी, उस नेकी के इवज जिंदगी के हालात बनते रहेंगे। इसीलिए किसी ने लिखा है कि नेकी की मशक्कत खत्म हो जाती है और नेकी हमेशा के लिए महफूज हो जाती है। कोई नेक काम करने में मशक्कत है? दुकान बंद करो, नमाज को आओ, नमाज से जाओ, दुकान का शटर उठाओ, घर के बिस्तर से उठो, मस्जिद तक आओ, नमाज पढ़ो, फिर वापस जाओ। ये जो दरमियान की मशक्कत है, ये मशक्कत से जो थकान आदमी को होती है वो थकान भी खत्म हो जाती है, मशक्कत को भी आदमी भूल जाता है, लेकिन नेकी महफूज रहती है और उस नेकी की बरकतें आदमी को मिलती रहती है। इसीलिए नेक काम कभी जाया नहीं होता। फमन यअमल मिसकाल जर्रतिन खैरन यरा। हम चीज देखते हैं छोटी है या बड़ी है, मेरे लायक है या नहीं है, मेरी हैसियत को पेश नजर रखकर दिया गया या नहीं दिया गया। गिफ्ट अगर कोई देता है तो ये सारी चीजें देखते हैं हम लोग। शादियां आती हैं तो खानदान वाले परेशान रहते हैं, बोले शादी इनकी है लेकिन बर्बादी हमारी है। शादी तो इनके घर में है लेकिन बर्बादी सारी हमारी है। क्यों? रुसूम और रिवाज, रुसूम और रिवाज। कपड़े लेके जाओ, अम्मा को ले जाओ, बाबा को ले जाओ, जिसकी शादी हो रही उसको ले जाओ, फूल ले जाओ, मिठाई ले जाओ, मंजे बिठाओ, उसके बाद तोहफा भी दो। शादी उनकी, बर्बादी हमारी। और जो नहीं लाया
जो नहीं रहा तो अब उसको टेढ़ी टेढ़ी नजरों से देखा जा रहा है, बोले इन्हों तो कुछ लाए नहीं। अरे साहब, आप देखने में अमीर है लेकिन दिल के इतने फकीर हैं, उसूलन आप भीख मंगे हैं। एक होता है जुबान से सवाल करना, एक होता है दिल सवाल करे, जिसको कहते हैं इशराफ, एक होता है इसराफ। इसराफ अलिफ के बाद सीन आता है, एक होता है इशराफ शीन से, उसे कहते हैं जुबान से कुछ ना बोले मगर दिल एक नंबर का फकीर है। जो आ रहा देख के समझ रहा कुछ देता होगा क्या, बाहर से कोई आया लाया होगा क्या मेरे लिए। ये तो मेरे अजीज भाइयों, हजरत अबू दरदा रजी अल्लाह ताला उन्होंने फरमाया कि देख नेकी कभी खत्म नहीं होती, नेकी का फायदा मिलता रहता है, नेकी की बरकतें मिलती रहती है। इसीलिए किसी नेक काम को ना छोड़ो, फमई अमल मिसकाल जर्रतिन खैरा। हम देखते हैं हमारी हैसियत के मुताबिक दिया के नहीं दिया, हमारी हैसियत के मुताबिक बनाया के नहीं बनाया, हमारी हैसियत के मुताबिक लाया के नहीं लाया। अल्लाह देख ले तो नमाज वैसी पढ़ा या नहीं पढ़ा जैसी पढ़ना चाहिए था, तब क्या होगा हमारी इबादतों का। इधर इमाम साहब के साथ अल्लाहु अकबर बोलते इमाम साहब तिलावत कर रहे हैं, हम दुनिया घूम के आ रहे हैं, यह हमारी नमाज है। कोई बता सकता है कि उसने ऐसी नमाज दो रकात पढ़ी हो जिसमें अल्लाह के अलावा किसी का ख्याल ना आया हो? सच यह है हमारी झोली में दो रकात नमाज नहीं है, ऐसी दो रकात नमाज नहीं है। अगर अल्लाह यह कहे कि तेरी नमाज वैसी नहीं है जैसी मैं चाहता था, तब क्या होगा। तो हजरत अबू दरदा ने फरमाया कि देख नेकी का फायदा तुझे पहुंचेगा, और दूसरी बात फरमाया कि देख गुनाह को अल्लाह कभी नहीं भूलता, गुनाह को अल्लाह नहीं भूलता। हम भूल जाते हैं, हमें याद है कि हमने कितने गुनाह किए हैं, हमें याद है कि हमारी जात से किस किस को तकलीफ पहुंची है, जुबान से किस किस को हमने तकलीफ दी, आंख से किस किस को तकलीफ दी, हाथ से किस किस को तकलीफ दी, पैर से किस किस को अजियत पहुंचाई, हमें याद है। हमें तो याद नहीं है लेकिन अल्लाह तो याद रखता है, अल्लाह याद रखता है, अल्लाह नहीं भूलता। मैदान महशर होगा जब बंदा हिसाब देने के लिए अल्लाह के सामने हाजिर होगा। खुशनसीब होंगे वो लोग जिनका नामे आमाल सीधे हाथ में दिया जाएगा, सीधे हाथ में जिसका नामे आमाल मिला वो कामयाब, और बाएं हाथ में जिसके पकड़ा दिया गया वो पकड़ा गया। अल्लाह फरमाएंगे इकरा किताबक, पर तू अपनी जिंदगी के किताब को, क्या क्या तूने किया है, क्या क्या किया है तूने, इसमें सब लिखा हुआ है। कुरान करीम कहता है कि जब आदमी पढ़ेगा तो पुकार उठेगा माली हादल किताब, बोले ये कैसी डॉक्यूमेंट्री है, ये आखिर ये कैसे डॉक्यूमेंट है, कैसी किताब है ये, माली हादल किताब, ला युगादिरु सगीरतन वला कबीरतन इल्ला अहसा, मैंने जो काम किया है उसका गवाह सिर्फ मेरा दिल है, रूए जमीन पर कोई गवाह मेरे किसी काम का नहीं है, लेकिन वो भी काम इसमें लिखा हुआ है। किसी इब्ने आदम ने, किसी बशर ने मेरे किसी अच्छाई को भी नहीं देखा था, किसी बुराई को भी नहीं देखा था, यह कैसी किताब है कि इसमें सब कुछ लिखा हुआ। अल्लाह फरमाएंगे इकरा किताबक, पर अपनी जिंदगी की किताब को, कफा बिनफ्सिकल यौमा अलैका हसीबा,
और फिर तेरे लिए यही किताब काफी है। तो मेरे हजरत अबू दर्दा ने जो फरमाया वो ये फरमाया कि नेकी खत्म नहीं होती और बुराई गुनाह को अल्लाह भूलता नहीं है, वो महफूज है। इसीलिए फरमाया कोई रात बिना तौबा के मत सोया करो, कोई रात बिना तौबा के मत सोया करो, कोई दिन बगैर इस्तगफार के मत गुजारा करो, मत गुजारा करो। जब बिस्तर पे सोने के लिए जाओ रोजाना अल्लाह से माफी चाहो, रोजाना अल्लाह से दरखास्त करो कि अल्लाह अहद किया था कि आज कोई गुनाह नहीं करूंगा, लेकिन मेरा ईमान कमजोर, मेरा यकीन कमजोर, परवरदिगार आलम आज फिर गलती कर बैठा, माफ फरमा दीजिए, माफ फरमा दीजिए। रोज का रोज आदमी को माफी चाहना चाहिए, रोज का रोज अपनी खताओं पर अल्लाह के सामने शर्मिंदगी का इजहार करना चाहिए, ताकि रात अगर जिंदगी बच गई तो सुबह को फिर अल्लाह की जमीन पर चलेंगे फिरेंगे, लेकिन रात अगर मौत मुकद्दर रही और सुबह उठ ना पाए तो तौबा के साथ मरेंगे, और अल्लाह की जात से उम्मीद है तौबा करने वाले को अल्लाह माफ फरमाएंगे। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।